हेलो, हाय एवरीवन, आई होप यू डूइंग वेल. विल जस्ट स्टार्ट इन अ मिनट. ओके, ऑल राइट. सो यस, सो टुडे एज यू कैन सी स्टूडेंट्स, टुडे इज अ शॉर्ट टाइम टेस्ट ऑन पैरा जिम्बल्स. Right, the topic we are going to take mainly past year questions. This class is essentially for CAT students who have started their preparation for CAT 2023 या CAT 2024, but not I would say new students. Like anyone who is new, उसको आज की क्लास थोड़ी हार्ड लग सकती है since today is a timed test. Okay, so let's get started with the very first question. All our PYQs, so I'll give you some time to read, like 2 to 3 minutes to read, and then type your sequence which you feel is right or correct. Also, hamesha, whenever you read para jumbles students, always try to find the first hint. So, sabse pehle read everything, figure out the main topic. After that, second is figure out one pair. I'll tell you how to do it, but I'll give you 1 minute to just read. Right, silently. Padh lo. So, what's the main topic? The creative industry. Yeah, so we are the crazy other options, the creative element in the industry or creative element in product, or for this reason, these do not look like opening sentence. Three apna hoga because hum creative industry ki baat kar rahe hain. Creative industry mein kya kya aata hai? Creative element in products, creative elements in right other industries. Fir baaki hum extra baat kar rahe hain detail mein. So three has to be my opening sentence, right? Then तो यहाँ पे ओपनिंग मिल रहा है. समटाइम्स यू विल गेट, समटाइम्स यू वॉन्ट. सो डू यू फाइंड एनी पेयर पेयर कि दो सेंटेंस साथ में होंगे? कैन वी से 1 2 या 2 1 इज अ पेयर बिकॉज दे आर टॉकिंग अबाउट क्रिएटिव एलिमेंट. क्रिएटिव एलिमेंट्स इन इंडस्ट्रीज, क्रिएटिव एलिमेंट इन प्रोडक्ट डिजाइन, राइट? सो कैन दे बी 2 1 या 1 2? बताओ. आई एम लुकिंग फॉर योर आंसर. 3 2 राजवी वेंकट, करेक्ट. सो 3 2, सॉरी 3 2 1 4 इज द सीक्वेंस. वी आर सीइंग क्रिएटिव इंडस्ट्री इज रिसीविंग अ लॉट ऑफ अटेंशन टूडे बिकॉज इट्स ग्रोथ रेट इज फास्टर देन लाइक एनीथिंग वर्ल्ड इकोनॉमी और एनीथिंग एल्स. नाउ क्रिएटिव इंडस्ट्री, वाई इज इट ग्रोइंग? बिकॉज क्रिएटिव एलिमेंट इन द वर्ल्ड इंडस्ट्री is any which way is larger, right? You need creativity in any business, anything. And if we compare other industry, let's say tech products, koi app bana rahe ho, a lot of apps, let's say, will be there of vocabulary, to learn vocabulary. But which one is better? Kiska design better hai? Kaun sa kiska interface better hai? To us product mein bhi aap kaise better kar rahe ho, usse aapko competitive advantage milega. और वो आपको कैसे, वो क्रिएटिविटी आपको खुद से समझ आएगी. सो इसलिए इस रीजंस की वजह से बहुत लोग उसको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के, भाई इस तरह का ऐप दिख रहा है, डिज़ाइन ऐसा है तो ये हमारा है. और बहुत सारे कंट्रीज इस चीज़ को लाइक नो लाइक रखते हैं, लाइक यू नो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स इसमें रखते हैं. सो 4 हैज़ टू कम एट द एंड बिकॉज क्रिएटिविटी से ही आपके पास एक कंपेरेटिव एडवांटेज होता है. तो उस क्रिएटिविटी, उस डिज़ाइन को यू हैव टू कीप सेपरेट. परफेक्ट एवरीवन. नेक्स्ट क्वेश्चन.
Today is a small test on the questions we have solved somewhere, so more like a revision test. Take a 1 minute to solve this. Okay, Amulya. See, two is in the start. We are talking about collagen, right? No doubt. We are talking about collagen in general. फिर fish skin में जो collagen है या collagen in other animals like pig and cow, that is separate. But collagen we are definitely talking about. So two one three four two three. Let's see. So collagen, one of the main structural proteins, is connective tissue in the human body, is well known for promoting skin. So collagen powder बहुत लोग use करते हैं, collagen injections, ताकि skin better है for skin regeneration. Now we are saying see, okay, two one is not, no. अमूल्य राजवी थोड़ा सा रॉन्ग है आपका आंसर. इट शुड बी सी, हम क्या बोल रहे हैं, अंडरस्टैंड सम वन थिंग. वन एंड थ्री इज अ पेयर बिकॉज बोथ टॉक्स अबाउट फिश स्किन. बट हम क्या बोल रहे हैं, फिश स्किन स्विम्स इन हियर एज डिसीजेज एंड बैक्टीरियाज दैट अफेक्ट फिश आर डिफरेंट फ्रॉम मोस्ट. मतलब हम बोल रहे हैं कोलेजन अच्छा होता है, बट जब कोलेजन हम पिग एंड काउ से लेते हैं तो उनके अंदर बहुत सारे अपने डिसीज एजेंट्स होते हैं एंड एवरीथिंग. नो, फोर फोर विल फॉलो, क्योंकि उनके बहुत सारे डिसीज होते हैं, तो उस कोलेजन से प्रोटीन से हमें साथ साथ में और डिसीज भी मिल जाती है. तो इस प्रॉब्लम में स्विम्स इन हेयर, मतलब यहाँ पे आती है फिश स्किन का यूसेज, यहाँ पे सोल्यूशन आता है फिश स्किन का, यहाँ पे राइट हम उसको इंक्लूड करते हैं, क्योंकि जो फिश के डिसीज होते हैं वो बहुत डिफरेंट होते हैं ह्यूमन से. सो इवन इफ वी यूज फिश कोलेजन फिश स्किन, हमें उसके डिसीज नहीं मिलने वाले हैं. और उसके अलावा एक तो फिश स्किन इज बेटर देन पिग एंड काउ स्किन और पिग एंड काउ कोलेजन. एट द सेम टाइम उसकी एक्सेलेंट थर्मोस्टेबिलिटी होती है, टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, सारी प्रॉपर्टीज होती हैं. इट एडहेयर्स टू द स्किन प्रॉपरली, एडजस्ट टू बॉडी मूवमेंट्स, बैंडेज की तरह भी यूज, तो उसके मोर बेनिफिट्स, मोर बेनिफिट्स राइट. तो थ्री वन इज अ पेयर, बट थ्री कब आएगा, स्विम्स इन हेयर. हेयर मीन्स वेयर, कि फिश स्किन यहाँ पे सोल्यूशन है जब डिसीजेज उसकी अलग होती है. डिसीज के बारे में हम कहाँ बात कर रहे हैं, इधर पे. हमारे पिग एंड काउ की डिसीज हमें लग सकती है बट फिश की डिसीज नहीं लग सकती है. तो फोर थ्री वन, इजंट इट, आर यू गेटिंग दिस राजवी, अमूल्य, बताओ, वेंकट, ऑल ऑफ यू, कौन कौन है क्लास में? आई कैन सी ओनली फ्यू नेम्स इन द चैट. क्लियर एवरी वन? 4 3 1 राइट. सो पेयर वी हैव क्लियरली फाउंड थ्री, बट वेन वी स्टार्ट विथ थ्री देर इज अ वर्ड कॉल्ड हेयर. हेयर रेफर्स टू वॉट, वेसिंग इन दिस डिसीज प्रॉब्लम, दिस इज द सोल्यूशन. सो फोर हैज अ प्रॉब्लम, वेयर एज थ्री गिव्स यू द सोल्यूशन. यू कैन यूज दिस एंड द प्रॉपर्टी ऑफ दिस थिंग जो थ्री है, दैट इज देयर इन वन, लाइक मोर बेनिफिट, दैट वाई यू कैन राइट यूज फिश ओवर पिग एंड काउ कोलेजन. ऑल राइट, वेल डन एवरी वन. नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ पैरा जंबल, आई विल गिव यू अगेन 2 मिनट्स टू सॉल्व दिस. ट्राई टू सॉल्व करेक्ट दिस टाइम. ऑल्दो फर्स्ट वॉज करेक्ट बट सेकेंड स्टूडेंट्स गॉट रॉन्ग, सो दिस वन.
What's the main topic? Cheerfulness. No, Rajvi, it should start from 3. Also, there's a pair. I'll tell you. In two options, we are talking about how when we take an expression of cheer as in smile, even if we are feeling sad from inside, we feel happy, right? And one and three both are talking about that. When you take on a cheerful expression, no matter what the state of your soul, your cheerful moves into the self. The interior of the self is changed by the power of cheer. So the power of smile is so much that it moves. So this trajectory of cheerfulness through the self, how exactly your soul feels happy as soon as you smile or think of something good, right? It is linked to the history of the word cheer, which comes from an old. So now what's the history? History is there that in Bible its translation has been like this. In medieval times, Canterbury Tales means that and this and whatever. So 3-1 ek pair, and after 3-1 only we can use 2-4 or 4-2. Isn't it? First we are talking about how the cheer expression, like you know, makes you feel happy. Even if you cheer means smile. You cheer up, we say. When you smile, you automatically feel better. It's just not the expression. It goes into yourself, it goes into your soul. And then हम बोले कि इसका जो मीनिंग है ये हिस्ट्री से लिंक्ड है. हिस्ट्री मतलब क्या? हिस्ट्री के बारे में वी आर टॉकिंग अबाउट इन 2 एंड 4. आर यू गेटिंग दिस एवरीवन? इन 2 एज वेल एज इन 4. सो 2-4 या 4-2? नाउ यू हैव टू टेल मी दिस. सो 3-1, 3-1 एंड देन टेल मी. सो एवरीथिंग डिफाइन. सी पीपल इन मिडीवल कैंटेबरी टेल्स मीन्स चेयर मीन्स दिस, राइट? सोबर चेयर, चेयर इज एन एक्सप्रेशन. और ट्रांसलेशन ऑफ बाइबल सेज चेयर इज दिस. ऑलमोस्ट 3 सेंटेंस. इवन वेन यू टेक ऑन चेयरफुल एक्सप्रेशन इट मीन्स दिस. आर यू गेटिंग दिस? बट वी आर सीइंग इट गोज बैक इन टू द हिस्ट्री. सो 2 एंड 4 टॉक्स अबाउट द हिस्ट्री. आर यू गेटिंग दिस? सो आई हैव टू से 1 एंड देन 2-4 या और 4-2. 2-4 और 4-2 लाइक दैट. वॉट हिस्ट्री? दीज टू टॉक अबाउट हिस्ट्री ऑफ चेयर. आर यू गेटिंग दिस राजवी? सो लेट्स से 3 वी डू नॉट नो, बट 1-2-4 या 1-4-2 होना चाहिए पहले तो, राइट? यस. ऊपर से 1 बात कर रहा है, हाउ यू चेयर चेयरफुल एक्सप्रेशन लिंक टू सेल्फ, उस बारे में 3 बोल रहा है. तो 3 मुझे ऐसे रखना ही पड़ेगा, करेक्ट? सो 2-4 और लाइक व्हाट? और 4-2. सो द राइट सीक्वेंसेस 3-1 4-2. वी आर सेइंग व्हेन यू पुट अ चेयरफुल एक्सप्रेशन इट मेक्स योर सोल योर सेल्फ हैप्पी. एंड व्हाट इज दिस ट्रैजेक्टरी व्हाई इट मेक्स योर सेल्फ योर सोल हैप्पी? दिस इज द रीजन इज इन द हिस्ट्री. नाउ व्हाट इज इन द हिस्ट्री? कि इफ वी गो टू मिडीवल पुराने जमाने कैंटरबरी टेल्स में देखें तो चेयर इज द चेयर यूज टू बी एन एक्सप्रेशन एंड बॉडी पार्ट लाइंग इन द इंटरसेक्शन ऑफ इमोशंस एंड फिजियोग्नॉमी. तो मतलब वो इस तरह का एक्सप्रेशन है जो कि आपके इमोशन से लिंक्ड है. मतलब अगर आप ऐसे एक्सप्रेशन बनाओगे तो ऑटोमेटिकली आपका इमोशनल इमोशन चेंज होगा, आपको अंदर से अच्छा लगेगा. तो ये रीजन दे रहा है. और हम बोल रहे हैं कि इसके अलावा इसकी एक और हिस्ट्री है. अगर हम बाइबल को देखें एक्सपैंड उसने और एक्सपैंड किया है द नाउन. मतलब उसने इस मीनिंग को और एक्सपैंड किया और बढ़ाया है इन टू द मोर एब्स्ट्रैक्ट चेयरफुलनेस दैट इज सिंपली एन इमोशनल और सोशल क्वालिटी दैट डिफाइनिंग द सेल्फ और मॉरल कमिटी. तो ये एक्स्ट्रा है. मतलब जो भी मीनिंग पुराने जमाने में था बाइबल हैज एक्सपैंडेड दैट मीनिंग. सो हैज टू बी 4-2. दिस इज द मीनिंग एंड समवन एल्स हैज एक्सपैंडेड दैट मीनिंग. आर यू गेटिंग दिस एवरीवन? सो मीनिंग एंड कीवर्ड्स 3-1-4-2 लाइक दिस. देख लो एक बार, कोई डाउट है तो प्लीज पूछो. Right, so I'll highlight some important words now here based on which you could have solved the questions like self based on this, then expanded this word chair, history of the world, history goes in here,
and here, right? So these two makes 3-1. After one talks about history, right? History. So then 4-2, yeah, 2-4. Because this in history, this was the meaning. I'll use this was the meaning. It is related to emotions. And then Bible expanded that meaning into more abstract cheerfulness, which means yogi, whatever. That is another history. Right? So should be 4-2. Both talks about its historical meaning in Bible, in those Canterbury tales of medieval times, etc. Everyone, are you clear? Please let me know. ठीक है चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से 2 मिनट्स टू आंसर Food is an individual choice. That's the main topic. About individual choice, we are talking about here. Right, and it's the responsibility we are talking about here. Food as a responsibility, we're talking in next 2 lines. Okay, so 2-4 is one pair, that's correct. That we are saying food is commonly framed as individual thing. You can choose to eat healthily, but is individual. You can choose. मतलब आपकी choice है आपको fast food खाना तो fast food खा लो नहीं खा रहा है तो कोई बात नहीं. But this individual framing of choice appeals to popular desire to experience authority. मतलब मुझे क्या खाना है उसमें मेरी authority है. But draws away पर उससे problem क्या है कि जो structural obstacles होते हैं जिससे कि individual food choices बनती हैं. कैसे बनती हैं? आपने किसी को fast food खाते देखा आपने भी खुद खा लिया. राइट तो उसे कई बार हेल्दी नहीं आप खा रहे हो ना जिसको आपने जो देखा सो चॉइसेस किस बेसिस से बनती है दैट बेसिस से आप दूर ले जाते हो आप लोगों को बोलते हैं आप खा लो आपकी जो मर्जी है देयर इज नो रूल फॉर दैट बट आगे 3-1 या 1-3 सो वी आर सेइंग सो इन दिस इज पर्टिकुलरली सो मतलब ये जो सिचुएशन है कि जहाँ पे न्यू लिबरल जहाँ पे लोगों को नई नई फ्रीडम मिली है न्यू लिबरल न्यू फ्री लाइक नई फ्रीडम मिली है जहाँ पे लोग का पैसा है फ्रीडम है खा सकते हो बट सेंस नहीं है क्या खाना है क्यों खाना है Where the state government has transferred the responsibility of food into onto it कि भाई आप अपने हिसाब से देख लो और अभी आपके पास फिर तो उस केस में क्या होता है कि आपके घर पे जो women हैं जो female हैं जैसे mothers wives sisters they generally prioritize cooking वही पूरे family के लिए खाना बना रहे हैं and then they feel that they are actually not everyone in your family but they are responsible for mediating healthy or toxic or unhealthy food systems कि अगर आप healthy खा रहे हो तो वो भी आपकी वजह से नहीं है अनहेल्दी खा रहे हो तो वो भी आप भी रीजन जनरली क्योंकि गवर्नमेंट ने इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबल इंडिविजुअल पीपल डोंट टेक
whoever is cooking for you generally is responsible for that. तो वन हैज़ तो हमें हमारे कि क्योंकि इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगों पे आ चुकी है न्यू लिबरल सोसाइटी में, सो अल्टीमेटली हु इज रिस्पॉन्सिबल, वुमेन. तो वन हैज़ टू कम एट द एंड. आर यू गेटिंग दिस? पीपल डोंट डोंट एक्सरसाइज दिस इंडिविजुअल चॉइसेस. आर यू गेटिंग दिस? 3-1 एंड नॉट 1-3. क्लियर अमूल्य? देखो लेट मी नो इफ देर इज एनी डाउट. यप. नो नो रफेल, 5 सेंटेंस वाले सिर्फ ऑड, अगर ऑड वन आउट आया तो, अदरवाइज ओनली 4 सेंटेंस पैरा जंबल विल कम, दैट्स फॉर श्योर इन कैट एग्जाम. आई मीन ठीक है, अनदर 2 मिनट्स टू सॉल्व दिस टेस्ट. 2 मिनट्स टू सॉल्व. So in this entire paragraph we are talking about environmental issues, right? ये क्या क्या problem हो रही है, क्या क्या environmental crisis चल रही है, that उसको protect कैसे करें, क्या पहले problem. So you have to talk about problem first and then the solutions, problem to solutions. So 2 से start होगा, after that what will happen? ओके 2-1-4-3 2-4-1-3. ओके 2-1 इज अनदर पेयर. ठीक है 2-1 मैं समझा देती हूँ. डिस्कशन ऑन द थ्रेट ऑफ एनवायरमेंटल कोलैप्स रिवॉल्व्स अराउंड कटिंग डाउन एमिशन. तो क्या हम बोलते हैं जब भी एनवायरमेंटल प्रॉब्लम हो रही है कि हमें पोल्यूशन कम करना चाहिए एंड एवरीथिंग, बट बायोडाइवर्सिटी लॉस इकोसिस्टम कोलैप्स आर कॉज्ड बाय मेनी एंड डाइवर्स. एक रीजन है कि ठीक है पोल्यूशन कम कर दो सब ठीक हो जाएगा, नहीं, दैट इज वन ऑफ द बिगेस्ट फैक्टर. उसके अलावा और भी छोटी छोटी बहुत सारी प्रॉब्लम है. क्या प्रॉब्लम्स हैं? डाइवर्स रीजन्स. क्या रीजन्स हैं उसके हम यहाँ पे दे रहे हैं, फ्रॉम केमिकल पॉल्यूटेंट्स इन द एनवायरमेंट टू डैमिंग ऑफ रिवर. जो रिवर का फ्लो हम रोके थे डैम वैम बना के, टू इन्वेजिव स्पीशीज ट्रांसपोर्ट. हम ग्लोबल ट्रेड के थ्रू यहाँ के एनिमल्स जिनको सूट कर रहे हैं इंडिया में उसको हम बाहर भेज रहे हैं, बाहर के जो उनको इधर मंगा रहे हैं, ये सब चीज़ें चल रही हैं. एवरी एनवायरमेंटल इशू इज डिफरेंट. हमारे हर एनवायरमेंट डिफरेंट है. जो इतना टेम्परेचर बढ़ रहा है उसका एक अलग रीजन है, इतने सारे अर्थक्वेक सुनामीज है उसके कुछ और रीजन्स हैं, एंड देर इज नो सिंगल. उसके लिए कोई एक सोल्यूशन नहीं है कि हम पॉल्यूशन कम कर दे तो सारे सारे सारी चीज़ सॉल्व हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा. तो पहले तो क्या क्या प्रॉब्लम, तो देर डाइवर्स रीजन्स, इतने सारे प्रॉब्लम्स को सारे हम रीजन्स इधर बता रहे हैं. सो 2-1 एंड देन वी विल से कि सिंस देर आर सो मेनी रीजन्स आर एनवायरमेंटल क्राइसिस रिक्वायर्स बहुत सारे सोल्यूशंस के, एक सोल्यूशन नहीं, वी नीड मल्टीपल सोल्यूशंस
नॉट माइनर या एक दो छोटे छोटे टेक्नोलॉजिकल सोल्यूशन, ऐसा नहीं है. सो इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन इनफाइनाइट ग्रोथ, एक तो हमें बहुत ग्रोथ डेवलपमेंट हो जाए, इससे अच्छा स्टेबल चीजें कैसे करें कि थोड़ा थोड़ा ग्रोथ भी हो, कुछ बिगड़े भी नहीं. मार्केट्स कैसे प्रिजर्व, हेल्दी कॉम्पिटिशन का उस पर ध्यान देना चाहिए. सो नाउ दिस टॉक्स अबाउट सोल्यूशन, राइट. टू वन आर अबाउट प्रॉब्लम्स, टू वन आर ऑल अबाउट प्रॉब्लम्स, एंड देन 3-4 या 4-3 इज अबाउट सोल्यूशन. तो इसीलिए हमें स्टेबल इकोनॉमीज होनी चाहिए, हेल्दी कॉम्पिटिशन होना चाहिए, प्रिजर्व मार्केट्स प्रिजर्व करके रखना चाहिए कि हाँ डेवलपमेंट हो पर एनवायरनमेंट भी ठीक हो, राइट. सो 2-1-4, एंड देन विल से. और उसके लिए हमें ये सब स्टेबल चीज, स्टेबल तरीके से बिजनेस करने के लिए कॉम्पिटिशन. अब भाई मुझे कि सामने वाले बिजनेस से आगे बढ़ना है फास्ट, सो आई माइट मेक मोर प्रोडक्ट इन माई फैक्ट्री. ज़्यादा बनाऊंगे तो पोल्यूशन ज़्यादा होगा ना, पर कि कॉम्पिटिशन है तो हेल्दी कॉम्पिटिशन वो नहीं हुआ. तो इसके लिए लॉज होने चाहिए कि भाई आपका पड़ोसी फैक्ट्री कितना ही बना रहा हो, आप कितने भी आगे हो, सबको बराबर रखना है. एक दिन में आप फॉर एग्जाम्पल अपनी फैक्ट्री को 9 to 5 ही ऑपरेट कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते, या इतना ही पोल्यूशन कर सकते हो एक महीने में. सो दैट रिकोगनाइज द राइट्स, तो फ्यूचर जनरेशन के राइट्स होने चाहिए कि भाई हम तो भाई अभी जी लेंगे, पर नेक्स्ट जो जनरेशन है उतना पोल्यूशन कितना, जो वो कैसे रहेंगे. एंड अदर स्पीशीज दैट अलाउज जुडिशरी टू अपहोल्ड अ मच हायर. तो इसलिए स्टेबिलिटी के लिए हमें अच्छे लॉज चाहिए, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए, सबके लिए, जो कि अभी जो है उससे तो बेटर रूल्स या लॉज चाहिए, इन शॉर्ट. सो 4-3, 4-3 दोनों ही सोल्यूशन के बारे में बात करें. एक तो हमें स्टेबल स्टेबिलिटी के साथ काम करना है, और उसके लिए काम करने के लिए लॉज आने चाहिए. अपनी मर्जी से करने वाले होते हैं तो कर लेते हैं अभी तक लोग, है ना, नहीं करेंगे. सो स्टेबिलिटी हेल्दी कॉम्पिटिशन के लिए देर शुड बी रूल्स. गॉट इट एवरी वन? 4-3, ठीक. चलो बिफोर वी मूव अहेड स्टूडेंट्स, November 4 to 6 एन अकेडमी इज कीपिंग फ्री स्पेशल क्लासेस, लर्निंग फेस्टिवल, एज इन इसमें बहुत सारे फ्री क्लासेस होंगे, कंटेंट काफ़ी अच्छा होगा. फ्री क्लासेस तो वैसे होते ही हैं, बट इसमें कंटेंट और भी रेलिवेंट होगा. आई वुड से कभी हम बेसिक्स लेते हैं, कभी एडवांस, बट सिमिलर टाइप के एग्जाम जो अभी अपकमिंग एग्जाम्स है उससे रिलेटेड ज़्यादा होंगे. उसके अलावा यू कैन चैट विथ योर टीचर्स, पोल्स हो गए क्लास में, क्विजेज बहुत सारे होंगे, यू कैन गेट योर डाउट्स. जनरली फ्री क्लास में डाउट्स क्लियर नहीं होते, बट ये 2 दिन में डाउट्स भी क्लियर होंगे आपके. सो यू कैन डेफिनेटली अटेंड ऑल द फ्री लाइव क्लासेस. अन अकेडमी कैट इलीट लेटेस्ट बैच है फॉर कैट 24. इट इज़ गोना स्टार्ट फ्रॉम November 10, फ्यू डेज टू गो. सो यू कैन यूज़ माई डिस्काउंट कोड DALIVE टू एनरोल इन दिस बैच. फॉर कैट 2023 योर नेक्स्ट ऑल इंडिया मॉक टेस्ट इज November 5. इट्स एब्सोल्युटली फ्री, सो एवरी वन शुड टेक इट, वेदर योर स्टूडेंट ऑफ एन अकेडमी और नॉट. काइंडली एनरोल नाउ फ्रॉम द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. एंड बहुत सारे रिवॉर्ड्स भी हैं, लाइक 100% स्कॉलरशिप ऑन कैट GDPI, कैट फॉर्म फी रिफंडेड इफ यू गेट अ सर्टेन रैंक ऑफकोर्स, राइट. सो आप पहले एनरोल करके अपना बेस्ट दो, आई वुड जस्ट सजेस्ट दैट, एंड देन इफ रैंक अच्छी आती है तो रिवॉर्ड्स भी, नहीं आती है तो एटलीस्ट वी आर प्रिपेयरिंग फॉर द एग्जाम, है ना. मैराथन कैट 23 बूट कैम्प्स आर गोइंग ऑन एवरी डे, यूट्यूब पे चल ही रहे हैं. आपको सारे टॉपिक्स से डेली रिविजन होते हैं, सो आप ये यूट्यूब चैनल पे भी डेली देखो, अभी चल ही रहे हैं, ठीक है. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन एवरी वन, आई गिव यू अगेन लाइक 2 मिनट्स टू सॉल्व दिस वन. पैरा जंबल, 2 मिनट्स. ओके राजवी, नोबिता, इट्स मी लेडी बग. ओके सो
So everyone is correct in terms of it will start with two. That my mom quite reasonably wanted me and my sister out of the house in the sun. So she had good reasons, of course. One should go out, one should not be in the house all the time. But then next is 2, 3. Q, because she used to say that in her childhood she used to be in countryside. Countryside means village. भाई वहाँ पे वो ट्रीज को क्लाइंब करते थे बाय 8 AM दोपहर में. रिवर्स ट्रीज मतलब रिवर्स नदी को भाई पार करते थे लंच टाइम पे. मतलब दे यूज टू स्विम. एंड देन हमको ये सारी चीज़ें स्टोरी की तरह बताई गई हैं. तो वो बोले अगर मुझे भी यही सब करना है राइट. अगर वो बोले कि अगर मुझे कभी कभी अंदर बैठना है, वॉन्ट टू सिट इंडोर्स, रीड करना है, कोई म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट प्ले करना है लेट्स से घर, ये भी मतलब फन का एक तरीका है राइट. या कुछ भी ऐसा प्ले कर, तो आई वुड ऑफन मेड टू फील गिल्टी. पर मुझे बोला जाता है गिल्टी अबाउट नॉट गोइंग आउटसाइड टू इंजॉय. तो क्या बोलते हैं टू इंजॉय वाइट वाइल इट. मतलब अभी बचपन में तो खेल लो, बाद में तो पता नहीं यू विल गेट टाइम और नॉट वंस यू स्टार्ट वर्किंग एंड एवरी. तो इंजॉय वाइट. सो इस सेंटेंस के लिए बोल रहे हैं कि दैट फेल्ड लाइक अ थ्रेट. कि जब आप कोई बोलता है कि भाई अभी कर लो आज का ही दिन है या इस यही साल है एंजॉय करने का. सो टू एन इंट्रोवर्टेड किड जिसको घर पे भी रहना अंदर पसंद है, मुझे वो लाइक थ्रेट की तरह लगती है कि मे बी आई एम मिसिंग आउट ऑन समथिंग. कि लाइक नो एक मैन्युफैक्चर्ड रियलिटी और एक ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक रियलिटी कि भाई मुझे घर पे भी रहना पसंद है. बट मैन्युफैक्चर्ड रियलिटी क्या है कि भाई इफ आई रियली वॉन्ट टू गो आउट इन फ्यूचर विल आई रियली नॉट गेट टाइम, विल आई रियली नॉट एबल टू अभी ही जा सकता हूँ बाहर. तो थ्रेट क्या था ये. सो 1, 4 इज अ पेयर. फॉर वॉट साउंडेड लाइक अ थ्रेट कि इंजॉय इट वाइट लास्ट. जब तक है तब तक इंजॉय कर लो, अदरवाइज लेट इट बी, यू नो लाइक दैट. सो 2, 3, 1, 4. आर यू गेटिंग दिस एवरी वन? बताओ. यस ऑल राइट. थैंक यू एवरीवन फॉर अटेंडिंग द क्लास. माय नेक्स्ट यूट्यूब क्लास इज एट 5:30 PM टुडे. आई विल शेयर द लिंक्स इन ऑल माय यूट्यूब ग्रुप्स. इन ऑल माय ग्रुप्स आई मीन, अभी यूट्यूब ग्रुप नहीं है. सो काइंडली अटेंड 5:30 PM टुडे. ठीक है 5:30 PM.